ಗೌರವಾಧ್ಯಕ್ಷಶ್ಚ ಅಸ್ತಿ. ಅಹಂ ಶ್ರೀಯುತ ಶಿವರಾಜ್ ಪಾಟೀಲ ಮಹೋದಯಂ ಆಹ್ವಯಾಮಿ, ತಾನ್ ಸರ್ವಾನಪಿ ಸ್ವಾಗತೀಕರ್ತುಂ. ಪರಮಪೂಜ್ಯ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀ ಶಂಕರ ಭಾರತಿ ಮಹಾಸ್ವಾಮಿಗಳವರ ಅಡಿದವರುಗಳಿಗೆ ವಂದಿಸಿ, ಮಹನೀಯರೇ, ಮಹಿಳೆಯರೇ, ನಿಮಗೆಲ್ಲ ನಮಸ್ಕಾರ. ಈ ಶುಭ ದಿನ ಇಷ್ಟೊಂದು ದೊಡ್ಡ ಸಂಖ್ಯೆಯಲ್ಲಿ ಪೂಜ್ಯ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀ ಶಂಕರ ಭಾರತಿ ಗುರುಗಳ ದಿವ್ಯ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯ ಹಾಗೂ ನೇತೃತ್ವದಲ್ಲಿ ಜರುಗುತ್ತಿರುವುದು ದಶಮಾ ಸೌಂದರ್ಯ ಲಹರಿ ಪಾರಾಯಣ ಮಹೋತ್ಸವ ಮಹಾಸಮರ್ಪಣ ಸಮಾರಂಭದಲ್ಲಿ ನಾವೆಲ್ಲ ಪಾಲ್ಗೊಳ್ಳುತ್ತಿದ್ದೇವೆ. ಈ ಸಮಾರಂಭದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಗೌರವಾನ್ವಿತ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಗಳು ಭಾಗವಹಿಸಿರುವುದು ಅಭಿಮಾನ, ಸಂತೋಷ ಮತ್ತು ಘನತೆಯ ವಿಷಯ. ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ನಾನು ಅವರನ್ನು ಸಿಕ್ಕಂಥ 5 ನಿಮಿಷಗಳ ಅಮೂಲ್ಯ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷದಿಂದ ಸ್ವಾಗತಿಸುತ್ತೇನೆ. ವೇದಿಕೆ ಮೇಲಿನ ಎಲ್ಲರ ಗಣ್ಯರಿಗೂ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಸ್ವಾಗತ, ಸುಸ್ವಾಗತ. ಸರ್, ಐ ಹಾರ್ಟಿಲಿ ಅಂಡ್ ರೆಸ್ಪೆಕ್ಟ್ಫುಲಿ ವೆಲ್ಕಮ್ ಆನರಬಲ್ ಶ್ರೀ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ, ದ ಪ್ರೈಮ್ ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ಆಫ್ ಇಂಡಿಯಾ, ಕನ್ಸಿಡರಿಂಗ್ ಎಸ್ ಎ ಗ್ರೇಟ್ ಪ್ರಿವಿಲೇಜ್ ಅಂಡ್ ಆನರ್ ಫಾರ್ ಮೀ. ಶ್ರೀಮಾನ್ ನಾಗಾನಂದ ಮತ್ತು ಬಿ ಸಿ ಪ್ರಭಾಕರ್ ಅವರು ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಗೆ ಸನ್ಮಾನ ಮಾಡಬೇಕು. I very heartily and respectfully welcome Honorable Sri Narendra Modi ji, the Prime Minister of India, considering it as my great privilege and honor. The mass chanting of Soundarya Lahari hymns program is organized by Vedanta Bharati to spread the values of moral ethics, religious harmony and spiritual enlightenment. Yesterday about 70,000 students from 868 schools took part in similar event and engaged in mass chanting in one voice, at the same time creating positive energy and vibrations at the same place. This program inducts values in the young minds at impressionable age. This helps them to be cultured, consistent with the tradition and the philosophy of our country. Sir, this function is great. Your presence makes it historic, important and impacting. Children are supreme asset, youth are great strength, and senior citizens have the experience of this country. You have concern and vision for all of them to build healthy, happy and strong India. It cannot be denied that at present, by and large, much restlessness of mind, decline in good manners, neglect of moral values, and fall in the standard of behavior. Ethics, morality, and spirituality can provide roots to the mind and fill inward happiness. Conscious efforts are needed to fill the vacuum in the minds and hearts in the human beings. Many are merely intellectually beings proud of their achievements, forgetting to supplement their achievements by spiritual calmness. The present time cries for such approach urgently to respect moral values and sustain spiritual outlook, and more importantly and usefully, to adopt them as a way of life.
It is long distance between human being and being human. Let us cover at least one step each day to cover this distance. Albert Einstein said, science without religion is lame, religion without science is blind. Chanting of Soundarya Lahari hymns program is organized by Vedanta Bharati to spread values of moral ethics, religious harmony, and spiritual enlightenment. Ours is a land, Punyabhumi, endowed with the great knowledge of Adi Shankara and other saints and Mahatmas, particularly in the field of spiritualism. A great scholar, Max Muller, said, India has every knowledge. What is not here is nowhere else in the world. If I am to be born again, I'll be born in Bharat. Vedanta Bharati has organized and is organizing various programs aiming at and serving the purpose of national integration, unity, and solidarity of the country, besides promoting sense of tolerance, mutual respect, and peaceful coexistence. In a democracy, to become truly great, one has to be with the people and not above them. You had said that you are primarily the servant of people. Adi Shankara said, do not try to be great, but try to be good, for being good is great. You are both good and great as a prime minister of our country. I once again, on behalf of all of us here, welcome you with great respect and humility. Now it is time for me to request you, sir, a great prime minister of this great democratic country, to address the hues and enlightened gathering. Thank you. Samprati aham samprarthaye paramapujya shri shri charanan siyaihi anugraha vachanaihi asman anugrinhanto iti mananiyaha pradhanamantri mahodayaha api तेषां भाषणं श्रोतुम् उत्सुकाः इति कृत्वा ते पूर्वमेव अस्मान् अनुगृह्णन्ति. लोकाभिरामं रणरंगधीरं राजीवनेत्रं रघुवंशनाथं कारुण्यरूपं करुणाकरं तं श्रीरामचंद्रं शरणं प्रपद्ये. गुरु पुंगव पुंगव केतनते समतामयतां नहि कोऽपि सुधीः शरणागत वत्सल तत्त्वनिधे भवशंकर देशिक मे शरणम्. मनुष्यनिगे दुख निवृत्ति मत्तु सुख प्राप्ति इदु हेगे साध्य अन्नोदक्के नम्म उपनिषत्तुगळु योगशास्त्र ಎಲ್ಲ ಬಹುವಿಸ್ತಾರವಾಗಿ ಇದನ್ನು ತಿಳಿಸಿದ್ದಾವೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ಬಹಳ ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ತೀರ್ಮಾನವನ್ನು ಏನು ಮಾಡಿದ್ದಾವೆ ಶಾಸ್ತ್ರಗಳು ಅಂತಂದರೆ, ಮನುಷ್ಯನ ದುಃಖಕ್ಕೆ ಬೇರಿನ್ಯಾವುದೋ ಕಾರಣವಿಲ್ಲ, ಮನುಷ್ಯನ ಸಂಕಟಗಳಿಗೆ ತೊಂದರೆಗಳಿಗೆ ಇನ್ಯಾವುದೂ ಕಾರಣವಲ್ಲ, ಅದು ಕೇವಲ ಅವನ ಮನಸ್ಸೇ ಕಾರಣ. ಮನಯೇವ ಮನುಷ್ಯಾಣಾಂ ಕಾರಣಂ ಬಂಧ ಮೋಕ್ಷಯೋಹೋ, ಹೀಗೆ ಹೇಳ್ತು ಉಪನಿಷತ್ತು. ಹಾಗೆ ಅಂತ ಆನಂದವನ್ನು ಪಡೆಯೋದಕ್ಕೆ ಮತ್ತಿನ್ನು ಬೇರೇನಾದರೂ ಒಂದು ಸಾಧನ ಇದೆ ಅಂದರೆ ಅದಕ್ಕೂ ಮನಸ್ಸೇ ಕಾರಣ. ಇದು ಉಪನಿಷತ್ತಿನ ತೀರ್ಮಾನ. ಅದಕ್ಕೆ ದಾರಿಯನ್ನು ಕೂಡ ಉಪನಿಷತ್ತುಗಳು ತಿಳಿಸಿದವು, ಯೋಗಶಾಸ್ತ್ರವು ಕೂಡ ತಿಳಿಸಿತು. ಅದಕ್ಕೆ ಬಹಳ ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಏನು ದಾರಿಯನ್ನು ನಮ್ಮವರು ಹೇಳಿದರು ಅಂತಂದರೆ,
ಆ ಮನಸ್ಸಿನ ದುಃಖಕ್ಕೆ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿರುವ ಕೊಳೆ ಕಾರಣ, ಕಲ್ಮಶ ಕಾರಣ. ನಾವು ಆ ಕಲ್ಮಶವನ್ನು ದೂರ ಮಾಡಿದ್ದೇ ಆದರೆ ಆಗ ಸಹಜವಾಗಿಯೂ ಆನಂದ ಸ್ಫುರಿಸುತ್ತೆ, ಆನಂದದಲ್ಲಿ ನೆನೆ ನಿಲ್ಲುವುದಕ್ಕಾಗುತ್ತೆ ಅನ್ನೋದನ್ನು ಕೂಡ ನಮಗೆ ಉಪನಿಷತ್ತುಗಳು ತಿಳಿಸಿದವು. ಗೌಡಪಾದರು, ಭಗವತ್ಪಾದ ಶಂಕರರ ಪರಮ ಗುರುಗಳು, ಅವರದನ್ನು ಬಹಳ ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಮನೋನಿಗ್ರಹಾಯತ್ತಂ ಅಂತ ಒಂದು ಪದ ಪ್ರಯೋಗ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಯಾವುದು ಯಾವುದು ಅಂದರೆ ಅಕ್ಷಯ ಬೋಧ, ಜ್ಞಾನ ಕ್ಷಯವೇ ಆಗದೇ ಇರತಕ್ಕಂಥ ಶಾಂತಿ ಮತ್ತು ಜ್ಞಾನ, ಇದೆರಡೂ ಕೂಡ ನಮಗೆ ಸಿಗುವಂತಹದ್ದು ಅದು ಮನಸ್ಸಿನ ಕೊಳೆ ದೂರವಾದಾಗ ಅಂತ ಗೌಡಪಾದರು ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಭಗವತ್ಪಾದ ಶಂಕರರು ಕೂಡ ತಮ್ಮ ವಿವೇಕ ಚೂಡಾಮಣಿ, ಭಾಷ್ಯ ಮೊದಲಾದ ಎಲ್ಲ ಗ್ರಂಥಗಳಲ್ಲಿಯೂ ಕೂಡ ಮನಃಶುದ್ಧಿಗೆ ಒಂದು ವಿಶೇಷವಾದಂಥ ಒತ್ತನ್ನು ಕೊಟ್ಟರು. ಅದಕ್ಕಾಗಿಯೇ ಸಾಮಾನ್ಯರಾದಂಥ ನಮ್ಮವರಿಗೂ ಕೂಡ, ನಮ್ಮಂಥವರಿಗೂ ಕೂಡ ಆ ಮನಃಶುದ್ಧಿಯನ್ನು ಪಡೆಯೋದಕ್ಕೆ ಅನುಕೂಲವಾಗಲಿ ಅನ್ನೋದಕ್ಕಾಗಿ ದಕ್ಷಿಣಾಮೂರ್ತಿ ಸ್ತೋತ್ರ, ಸೌಂದರ್ಯ ಲಹರಿ ಸ್ತೋತ್ರದಂತಹ ಶ್ರೇಷ್ಠವಾದಂತಹ ಸ್ತೋತ್ರಗಳನ್ನು ನಮಗೆ ಕರುಣಿಸಿದರು. ಸೌಂದರ್ಯ ಲಹರಿಯನ್ನು ಈಗಷ್ಟೇ 100 ಶ್ಲೋಕಗಳನ್ನು ಪಾರಾಯಣ ಮಾಡಿದವರಿಗೆ ನಾನು ಅದರ ಬಗ್ಗೆ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಇನ್ನು ಹೇಳಬೇಕಾದಿಲ್ಲ. ಎಂಥ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ಭಗವತ್ಪಾದ ಶಂಕರರು ಮಾಡಿದರು, ಪವಿತ್ರೀಕರ್ತುಂ ನಃ ಪಶುಪತಿ ಪರಾಧೀನ ಹೃದಯ ದಯಾಮಿತ್ರೈರ್ನೇತ್ರೈ ಅರುಣಧವಲ ಶ್ಯಾಮರುಚಿಭಿ. ಭಗವತ್ಪಾದ ಶಂಕರರು ನನ್ನ ಒಬ್ಬನ ಮನಸ್ಸಿನ ಕೊಳೆಯನ್ನು ದೂರ ಮಾಡು, ಪವಿತ್ರನನ್ನಾಗಿ ಮಾಡು ಅಂತ ಕೇಳಲಿಲ್ಲ ಈ ಶ್ಲೋಕದಲ್ಲಿ. ಅದರ ಬದಲು ಪವಿತ್ರೀಕರ್ತುಂ ನಃ, ನಮ್ಮ ಇಡೀ ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಮನಸ್ಸಿನ ಕೊಳೆಯನ್ನು ದೂರ ಮಾಡಿ, ಹೇ ತಾಯಿ 3 ಕಣ್ಣುಗಳನ್ನು ನೀನು ಹೊಂದಿದ್ದೀಯಾ, ಶಾಸ್ತ್ರಗಳು ಹೇಳ್ತಾವೆ ಆ 3 ಕಣ್ಣುಗಳು 3 ನದಿಗಳ ಒಂದು ಸಂಗಮವಿದ್ದಂತೆ. ಒಂದು ನದಿಯೇ ಶ್ರೇಷ್ಠ, ಅಂಥದ್ರಲ್ಲಿ 3 ನದಿಯು ಸಂಗಮವಾದಾಗ ಹೇಗೆ ಪ್ರಯಾಗಾದಿ ಕ್ಷೇತ್ರಗಳು ಪವಿತ್ರ ಅಂತ ಅನಿಸಿದೆಯೋ, ಹಾಗೆ ಜಗನ್ಮಾತೆಯ 3 ಕಣ್ಣುಗಳು ಕೂಡ ನಮ್ಮಂಥವರ ಮನಸ್ಸನ್ನು ಪವಿತ್ರ ಮಾಡುವುದಕ್ಕಾಗಿದೆ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಾನು ತಾಯೇ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಮನಸ್ಸನ್ನು ಪವಿತ್ರವನ್ನಾಗಿ ಮಾಡುವಂತ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಇಂಥ ಒಂದು ಆಂತರಿಕ ಶುದ್ಧಿ, ಸ್ವಚ್ಛತೆ, ಅದನ್ನು ಪಡೆಯುವುದರ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಸಮಾಜದ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬ ವ್ಯಕ್ತಿಯೂ ಕೂಡ ನೆಮ್ಮದಿ, ಸುಖ, ಶಾಂತಿಯ ಕಡೆಗೆ ಹೋಗಬೇಕು. ಇಡೀ ನಮ್ಮ ಸಮಾಜ ಸುಖಿ ಸಮಾಜ ಆಗಬೇಕು. ನಮ್ಮ ರಾಷ್ಟ್ರದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಜೆಗಳ ಮಧ್ಯೆ ವಿಶೇಷವಾದಂಥ ಒಂದು ಭಾವೈಕ್ಯ ಉಂಟಾಗಬೇಕು ಅನ್ನೋದಕ್ಕಾಗಿ ವೇದಾಂತ ಭಾರತಿ ಕಳೆದ 17 ವರ್ಷಗಳಿಂದ ಸತತವಾಗಿ ಈ ಕರ್ತವ್ಯವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಬರ್ತಾ ಇದೆ. ನಾನು ಅತ್ಯಂತ ಸಂತೋಷವನ್ನು ಪಡ್ತೇನೆ. ನಮ್ಮ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಗಳು ಶ್ರೀಮಾನ್ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿಜಿಯವರು ದೇಶದಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ಅತ್ಯಂತ ಜನಗಳಿಗೆ ಇಷ್ಟವಾದಂಥದ್ದು ಮತ್ತು ಅದು ಕರ್ತವ್ಯ ಅಂತ ಭಾವಿಸ್ತಾ ಸ್ವಚ್ಛತಾ ಅಭಿಯಾನವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಶಾಸ್ತ್ರಗಳು ಕೂಡ ಹೇಳುತ್ತೆ ಬಾಹ್ಯ ಸ್ವಚ್ಛತೆಯು ಬಹಳ ಮುಖ್ಯವಾದ್ದು, ಆಂತರಿಕ ಸ್ವಚ್ಛತೆಯು ಅಷ್ಟೇ ಮುಖ್ಯ. ಎರಡೂ ಬಹಳ ಮುಖ್ಯ ಮನುಷ್ಯನ ನೆಮ್ಮದಿಗೆ. ಶ್ರೀಮಾನ್ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿಜಿಯವರು ಅವರ ಒಂದು ನೇತೃತ್ವದಲ್ಲಿ ಸರ್ಕಾರ ಮತ್ತು ಎಲ್ಲರ ಸಹಾಯದೊಂದಿಗೆ, ಸಂಘ ಸಂಸ್ಥೆಗಳ ಸಹಾಯದೊಂದಿಗೆ ದೇಶದ ಪೂರ್ತಿಯಾಗಿ ಸ್ವಚ್ಛತಾ ಅಭಿಯಾನವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ವೇದಾಂತ ಭಾರತಿ ಮನುಷ್ಯನಿಗೆ ಬೇಕಾದ ಇನ್ನೊಂದು ಸ್ವಚ್ಛತೆ ಏನಿದೆ, ಮಾನಸಿಕ ಸ್ವಚ್ಛತೆ, ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಅಭಿಯಾನವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ. ಈ ಬಾರಿ ನಾನು ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಕಾರ್ಯಕರ್ತರ ಒಂದು ಸಮಾವೇಶದಲ್ಲಿ ಯೋಚನೆ ಮಾಡಿದಾಗ ಎಲ್ಲರೂ ಅಪೇಕ್ಷೆ ಪಟ್ಟರು ಸ್ವಚ್ಛತಾ ಅಭಿಯಾನವನ್ನು ಮಾಡೋದ್ರ ಮೂಲಕ ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ನೆಮ್ಮದಿಯನ್ನು ಕೊಡಬೇಕು ಅಂತ ಹೊರಟಂತಹ ಶ್ರೀಮಾನ್ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಗಳಾದಂತಹ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿಜಿಯವರು ಈ ಒಂದು ಸಮಾವೇಶಕ್ಕೆ ಬಂದರೆ ಆಗ ಅದು ಅತ್ಯಂತ ಸೂಕ್ತವಾಗುತ್ತೆ ಅಂತ ಅದರಂತೆ ನಾವು ಅಪೇಕ್ಷೆಯನ್ನು ಪಟ್ಟು ಬಹಳ ಸಂತೋಷದಿಂದ ಅವರು ಇವತ್ತು ಒಪ್ಪಿಕೊಂಡು ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಜಿ, ಆಪ್ಕಾ ಸ್ವಚ್ಛತಾ ಅಭಿಯಾನ್ ಔರ್ ಹಮಾರಾ ಮಾನಸಿಕ ಸ್ವಚ್ಛತಾ ಅಭಿಯಾನ್ ಯದಿ ದೋ ಮಿಲ್ತಾ ಹೇ ತಬ್ ಪ್ರತ್ಯೇಕ ವ್ಯಕ್ತಿಗೂ ಸುಖ ಪ್ರಾಪ್ತ ಕರ್ನೇಕಿ ಅವಶ್ಯಕತಾ ಹೋತಾ ಹೇ ಆ ಜೈಸಾ ಅವಸರ ಮಿಲಾ ಏ ಮೇರಾ ಆಶೀಸ್.
इसलिए मैं बहुत संतुष्ट हूँ आपको नारायण स्मरण बोलकर मैं मेरा कहन समाप्त करता हूँ. ಪೂಜ್ಯ ಶ್ರೀಗಳವರಿಗೆ ಪ್ರಣಾಮಗಳು. ಆಗ ನಾನು ಸೂಚನೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೆ, ಮಾನನೀಯ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಗಳು ವೇದಿಕೆಗೆ ಬಂದಾಗ ಪುನಃ ಇನ್ನೊಮ್ಮೆ ದಕ್ಷಿಣಾಮೂರ್ತಿಯ ಸ್ತೋತ್ರದ ಪಾರಾಯಣ ಮತ್ತು ಸೌಂದರ್ಯ ಲಹರಿಯ ಕೆಲವು ಶ್ಲೋಕಗಳ ಪಾರಾಯಣ ಆಗತ್ತೆ ಅಂತ ನಾನು ಹೇಳಿದ್ದೆ. ಈಗ ದಕ್ಷಿಣಾಮೂರ್ತಿಯ ಮೂರು ಶ್ಲೋಕಗಳು, ಮೊದಲ ಮೂರು ಶ್ಲೋಕಗಳು, ಅದಾದ ಮೇಲೆ ಸೌಂದರ್ಯ ಲಹರಿಯ ಮೊದಲ ಹತ್ತು ಮತ್ತು ಕೊನೆಯ ಪ್ರದೀಪ ಜ್ವಾಲಾಭಿ ಎನ್ನುವಂತಹ ಶ್ಲೋಕದೊಂದಿಗೆ ನಾವು ಇನ್ನೊಮ್ಮೆ ಪಾರಾಯಣ ಮಾಡಬೇಕು. ಯಾಕೆ ಹೀಗೆ ಅಂತ ನಿಮಗೊಂದು ಸಂಶಯ ಬರಬಹುದು. ಧಾರ್ಮಿಕವಾದಂಥ ಆಚರಣೆಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಹಬ್ಬ ಹರಿದಿನಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ಆಚರಿಸಿ ಆದಮೇಲೆ ಪೂಜೆಯ ಮುಗಿದ ಮೇಲೆ ಇನ್ನೊಂದು ಪುನಃ ಪೂಜೆ ಅಂತ ನಾವು ಮಾಡ್ತೇವೆ. ಹಾಗೆ ಈಗ ಇದೊಂದು ಪುನಃ ಪೂಜೆ ಜಗನ್ಮಾತೆಗೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಈ ಪುನಃ ಪೂಜೆಗೆ ನಮ್ಮನ್ನು ನಾವು ತೊಡಗಿಸಿಕೊಳ್ಬೇಕು. ಈಗ ಶ್ರೀಯುತ ದಿನೇಶ್ ಹೆಗಡೆ ಅವರು ಬಂದು ನಿಮಗೆ ಧ್ವನಿಯನ್ನು ಸೇರಿಸಿಕೊಡ್ತಾರೆ. ನೀವೆಲ್ಲರೂ ದಕ್ಷಿಣಾಮೂರ್ತಿಯ ಮೊದಲು ಮೂರು ಶ್ಲೋಕಗಳನ್ನು, ಆಮೇಲೆ ಸೌಂದರ್ಯ ರಹಲೆಯ ಹತ್ತು ಶ್ಲೋಕಗಳನ್ನು ಮತ್ತು ಕೊನೆಯ ಶ್ಲೋಕಗಳನ್ನು ಜಗನ್ಮಾತೆಯ ಪದತಲದಲ್ಲಿ ಇನ್ನೊಮ್ಮೆ ಸಮರ್ಪಿಸಬೇಕು. ಶ್ರೀಯುತ ದಿನೇಶ್ ಹೆಗಡೆಯವರು. ವಿಶ್ವಂದರ್ಪಣದೃಶ್ಯಮಾನನಗರೀ ತುಲ್ಯಂ ನಿಜಾಂತರ್ಗತಂ ಭವತಿ ಶಕ್ತಃ ಪ್ರಭವಿತುಂ ನ ಚೇದೇವಂ ದೇವೋ ನ ಖಲು ಕುಶಲಸ್ಪಂದಿತುಮಪಿ.
ನನಗೆ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಸಹ ಅತ್ಯಂತ ಸಂತೋಷ ಆಗಿದೆ ಅಂತ ನಾನು ಭಾವಿಸ್ತೇನೆ. ಯಾಕೆಂದರೆ ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಪಾರಾಯಣ ಮಾಡಬೇಕಿದ್ರೆ ಸ್ವತಃ ನಮ್ಮ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಗಳೂ ಸಹ ಪಾರಾಯಣ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ರು. ಅವರು ಇದೀಗ ತಾನೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಪಠಣವನ್ನು, ಅಂದರೆ ಸೌಂದರ್ಯ ಲಹರಿಯ ಕೆಲವು ಸ್ತೋತ್ರಗಳು ಮತ್ತು ದಕ್ಷಿಣಾಮೂರ್ತಿ ಅಷ್ಟಕದ ಕೆಲವು ಶ್ಲೋಕಗಳನ್ನು ನಾವು ಪಠಣ ಮಾಡಿದ್ದನ್ನು ನೋಡಿದ್ವಿ. ಸ್ವತಃ ದೇಶದ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಗಳಾದ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಶ್ರೀ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿಯವರು ಪಠಣದಲ್ಲಿ ಭಾಗಿಯಾಗಿದ್ದು ನಿಜಕ್ಕೂ ವಿಶೇಷವಾದದ್ದು. ಈಗ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಪ್ರಧಾನಿಗಳಿಂದ ಸ್ಮರಣ ಸಂಚಿಕೆ ಬಿಡುಗಡೆಗೊಳ್ಳುತ್ತೆ. ಈ ಎರಡೂ ದಿನಗಳ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಎಲ್ಲ ವಿಶೇಷಗಳನ್ನು ತುಂಬಿಕೊಂಡಿರುವಂತಹ ಸ್ಮರಣ ಸಂಚಿಕೆಯನ್ನು ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಪ್ರಧಾನಿಗಳು ಬಿಡುಗಡೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಆ ನಂತರ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಗಳಾದ ಶ್ರೀ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿಯವರಿಂದ ಸಭಿಕರನ್ನು ಉದ್ದೇಶಿಸಿ ಭಾಷಣ. ಮೊದಲಿಗೆ ಸ್ಮರಣ ಸಂಚಿಕೆ ಬಿಡುಗಡೆ. ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಬಂದ ಮೇಲೆ ನಾವು ಸುಮಾರು 68 ವರ್ಷಗಳ ಕಾಲ ಕಾಯುವಂತಹ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಬಂತು. ಈಗ ಮಾನನೀಯ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಗಳು ಸ್ಮರಣ ಸಂಚಿಕೆಯನ್ನು ಬಿಡುಗಡೆ ಮಾಡಿ ಅದನ್ನು ಲೋಕಾರ್ಪಣೆ ಮಾಡಿ ತಮ್ಮ ಭಾಷಣವನ್ನು ಮಾಡಲಿದ್ದಾರೆ. ಆ ಸ್ಮರಣ ಸಂಚಿಕೆ ನಮ್ಮ ನಾಡಿನ ವಿದ್ವಾಂಸರಿಂದ ಬರೆಯಲ್ಪಟ್ಟಂತಹ ವಿಶೇಷ ಲೇಖನಗಳಿಂದ ಕೂಡಿದೆ. ಅದನ್ನು ಈಗ ಅವರು ಲೋಕಾರ್ಪಣೆ ಮಾಡಿ ತಮ್ಮ ಭಾಷಣವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಸಂಸ್ಕೃತದಲ್ಲಿ ಗುರುವಷ್ಟಕದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಮಾತು ಬರುತ್ತೆ, ಸ್ವದೇಶೇಷು ಧನ್ಯಃ ವಿದೇಶೇಷು ಮಾನ್ಯಃ ಸಚ್ಚಾರಿತ್ರ್ಯ ಸಂಪನ್ನಃ ಸ್ವರಾಷ್ಟ್ರ ಸೇವಾ ಧುರೀಣಃ ಪ್ರಶಾಸನ ಪ್ರವೀಣಃ ಸಮಾದೃತ ಸನ್ಮಾರ್ಗಃ ಅನುಪಮ ದೇಶಭಕ್ತಃ ಅವಿರತ ಕಾರ್ಯ ತತ್ಪರಃ ಸಮಾರ್ಜಿತ ಅನೇಕ ಸದ್ಗುಣ ಗಣಃ ದೇಶ ಜನಾನಾಂ ಪರಮಪ್ರಿಯ ನಾಯಕಃ ಏತಾದೃಶಃ ಅಸ್ಮಾಕಂ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿ ಮಹೋದಯಃ. ಇದಾನೀಂ ತಮಹಂ ನಿವೇದಯಾಮಿ ಯತ್ ಸ್ವೀಯೈಃ ಮಾಧುರೀಪೂರ್ಣೈಃ ವಚನೈಃ ಸಭಾಮೇತಾಮುದ್ದಿಶ್ಯ ಸ್ವಾಭಿಪ್ರಾಯಂ ಪ್ರಕಟಯತು ಇತಿ. ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಮಾತಾ ಭಗಿನಿಯರೇ, ಬಂಧುಗಳೇ, ಶ್ರೀ ಸೌಂದರ್ಯ ಲಹರಿಯ ಮಹಾಸಮರ್ಪಣೆ ಮಾಡಲು ಬಂದಿರುವ ನಿಮಗೆಲ್ಲ ನಮಸ್ಕಾರಗಳು. ಪರಂ ಪೂಜನೀಯ ಶ್ರೀ ಶಂಕರ್ ಭಾರತಿ ಸ್ವಾಮೀಜಿಯವರಿಗೆ ನನ್ನ ಪ್ರಣಾಮಗಳು. ಪರಂಪೂಜ್ಯ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀ ಶಂಕರ್ ಭಾರತಿ ಮಹಾಸ್ವಾಮೀಜಿ, ಜಸ್ಟಿಸ್ ಶ್ರೀ ಶಿವರಾಜ್ ಪಾಟೀಲ್ ಜಿ, ಎಸ್ಎಸ್ ನಗಾನಂದಜಿ, ಮಂತ್ರಿ ಪರಿಷತ್ ಕೆ ಮೇರೆ ಸಹಯೋಗಿ ಶ್ರೀ ಡಿ ವಿ ಸದಾನಂದ ಗೌಡಜಿ, ಶ್ರೀ ಎಚ್ ಎನ್ ಅನಂತಕುಮಾರ್ ಜಿ, ಪಾರ್ಟಿಗೆ ಮೇರೆ ವರಿಷ್ಠ ಸಹಯೋಗಿ ಶ್ರೀ ಬಿ ಎಸ್ ಯಡಿಯೂರಪ್ಪ ಜಿ, ಅನ್ಯ ಮಂತ್ರಿಗಣ,
वेदांत भारती से जुड़े अन्य सभी वरिष्ठ महानुभाव देवियों और सज्जनों, पुरानी मान्यता है कि जब एक ही जगह पर एक ही स्वर में एकजुट होकर मंत्र का जाप किया जाए तो उस जगह ऊर्जा का ऐसा चक्र निर्मित होता है जो मन मंदिर, शरीर, आत्मा सभी को अपनी परिधि में ले लेता है। नाद ब्रह्म की कल्पना हमारे यहां उसी संदर्भ में स्वीकृत की गई है। आधुनिक विज्ञान भी नाद ब्रह्म के सामर्थ्य का, मंत्रों के उच्चारण की ताकत का इनकार नहीं करता है। आज इस समय मैं दक्षिणामूर्ति स्रोत और सौंदर्य लहरी के इस अद्भुत पाठ से पूरे वातावरण में वही ऊर्जा महसूस कर रहा हूं। एक दिव्य अनुभूति जिसमें रस भी है, रहस्य भी है और ईश्वर के साथ रम जाने की अदम्य इच्छा भी है। सौंदर्य लहरी के हर मंत्र में एक अलग शक्ति है, एक अलग भाव है। वो भाव, वो शक्ति इस समय हम सभी को एक नई चेतना, नई ऊर्जा से भर रही है। और मेरा सौभाग्य रहा है, मैं अनेक वर्षों से नवरात्रि की साधना से जुड़ा हुआ इंसान रहा हूं और मेरे नवरात्रि की साधना के जो क्रम है उसमें एक स्थान सौंदर्य लहरी का भी है। मैं परम पूज्य श्री श्री शंकर भारती महास्वामी जी को नमन करते हुए वेदांत भारती का आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने मुझे इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए निमंत्रित किया और उसी भाव विश्व में कुछ पल बिताने का मुझे सौभाग्य दिया। ये मेरा सौभाग्य है कि श्री श्री शंकर भारती महास्वामी जी के सानिध्य में सौंदर्य लहरी के पाठ का साक्षात अनुभव आज मुझे भी मिल सका। स्वामी जी के आशीर्वाद से इस तरह सौंदर्य लहरी के पाठ के 10 वर्ष पूरे हो रहे हैं। आप सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई है, बहुत शुभकामनाएं हैं और मैं मानता हूं कि आप भाग्यवान हैं कि इस पवित्र कार्य का आप हिस्सा बन पाए हैं। भाइयों बहनों, 8-10 दिन पहले मैं केदारनाथ जी गया था। मंदिर के कपाट बंद होने वाले थे। मेरा सौभाग्य था कि महादेव जी के दर्शन करने का मुझे अवसर मिला। जब भी मैं केदारनाथ जाता हूं मेरे मन में एक विचार बार बार उठता है, कैसे हजार वर्ष पूर्व आदि शंकराचार्य जी ने इस दुर्गम स्थल पर पहुंचे होंगे। आधुनिक तकनीक के इस दौर में जहां आज भी जाना आसान नहीं है, वहां हजार साल पहले
आदि शंकर कैसे पहुंचे होंगे, ऊर्जा का वो कौन सा चक्र होगा, कौन सा सामर्थ्य होगा जिसकी शक्ति से सिर्फ 32 वर्ष की आयु में शंकराचार्य जी ने पूरे भारत की 3 बार पैदल परिक्रमा की, देश के चारों कोनों में 4 मठों की स्थापना की, भारत की सांस्कृतिक एकता को एक माला में पुराने का अद्भुत सफल प्रयास किया। आदि शंकराचार्य जी ने अपना जीवन हमारी आध्यात्मिक परंपराओं को मजबूत करने में समर्पित कर दिया था। हमारी संस्कृति में जो गलत परंपराएं धीरे धीरे शामिल हो गई थी, उनका आदि शंकराचार्य जी ने बड़ी सटीक तरीके से, बारीकी से उसका एनालिसिस किया, विश्लेषण किया और उस आयु में अपने भीतर की बुराइयों की आलोचना करने की उन्हें हिम्मत दिखाई। सटीक तर्क देकर के उन्होंने आने वाली पीढ़ियों को उस गलत राह पर जाने से रोकने के लिए भरपूर प्रयास किया। शिव, शक्ति, विष्णु, गणपति और कुमार की पूजा को एक साथ करने की परंपरा को आपने बल दिया। भारतीय परंपरा को उन्होंने फिर से एक बार पुनः स्थापित किया। आदि शंकराचार्य ने वेद और उपनिषद के ज्ञान से संपूर्ण भारत को एकीकृत किया, एकता के भाव से जोड़ा। शास्त्र को उन्होंने साधन बनाया, शस्त्र नहीं बनने दिया। अलग अलग विचारधाराओं और दर्शन की अच्छी बातों को उन्होंने आत्मसात किया और लोगों को ज्ञान और भक्ति के मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित किया। भविष्य की पीढ़ी के लिए उन्होंने सौंदर्य लहरी की रचना की, एक ऐसी रचना जिससे देश का आम नागरिक जुड़ सका। देवी की स्तुति करते हुए सौंदर्य लहरी में इस बात पर विशेष जोर दिया गया कि ईश्वर के भिन्न भिन्न स्वरूपों में कोई भेद नहीं किया जाए। एकम सत विप्राः बहुधा वदन्ति। सौंदर्य लहरी से मिला आशीर्वाद भक्तों में भी बिना किसी भेदभाव हर किसी को समान रूप से प्राप्त होता है। कहते हैं सौंदर्य लहरी के पाठ से ज्ञान, धन, स्वास्थ्य सभी का लाभ मिलता है। आदि शंकराचार्य द्वारा किया गया तप भारतीय संस्कृति के वर्तमान स्वरूप में आज भी विद्यमान है। एक ऐसी संस्कृति जिसके लिए सब कुछ ग्राह्य है, जो सबको आत्मसात करती है, सबको साथ लेकर चलती है। और यही संस्कृति न्यू इंडिया का भी आधार है। ऐसी संस्कृति जो सबका साथ, सबका विकास के मंत्र पर विश्वास रखती है। भाइयों और बहनों, आदि शंकराचार्य के संदेश को जन जन तक पहुंचाने में श्री शंकर भारती महास्वामी जी ने अपना जीवन समर्पित कर दिया है। पूरे विश्व को एक परिवार मानते हुए एकात्म भाव का आदि शंकराचार्य का संदेश वो वेदांत भारती के माध्यम से लोगों तक पहुंचा रहे हैं।
वेद उपनिषद कितने ही भाष्य कितनी ही पुस्तकों के प्रकाशन से वो निरंतर जुड़े रहे हैं और उस प्रभुत्व को बढ़ाते चले हैं। साथियों, भारत की आध्यात्मिक महिमा और अति प्राचीन संदेश को जितने ज्यादा लोग पढ़ें उतना ही विश्व का कल्याण होगा। उलझन में फंसी पड़ी मानव जात, संकटों से घिरी हुई मानव जात, तू बड़ा कि मैं बड़ा, तेरा मार्ग मोक्ष को प्राप्त करेगा कि मेरा मार्ग मोक्ष को प्राप्त करेगा, ऐसे संकट से जब मानव जात गुजर रही है तब आदि शंकर का अद्वैत का सिद्धांत, जहां द्वैत नहीं है वहीं तो अद्वैत होता है, और जहां द्वैत नहीं वहां संघर्ष की संभावना भी नहीं होती है। संपूर्ण विश्व के देशों में जीवन के मार्ग में जब भी किसी प्रकार की बाधा आती है तब दुनिया की निगाहें भारत की संस्कृति और सभ्यता पर आकर टिक जाती है। एक तरह से विश्व की समस्त समस्याओं का उत्तर हमारी परंपराओं में से प्राप्त हो सकता है, हमारी संस्कृति में से हो सकता है। जब हम कहते हैं, और सिर्फ कहते हैं ऐसा नहीं, हमें उस प्रकार से जीने के संस्कार मिले हैं, सहना वौतु सहना भुनक्तु, सभी का पोषण हो, सभी को शक्ति मिले। हम कभी ये नहीं कहता मेरा पोषण हो मुझे शक्ति मिले, हम भी ये नहीं कहते कि मंदिर में जाए उसका पोषण हो उसको शक्ति मिले, सभी का पोषण हो सभी को शक्ति मिले, सहना वौतु सहना भुनक्तु, ये हमारे संस्कार है। कोई किसी से द्वेष ना करे। आज इस अवसर पर मैं वेदांत भारती के एक आयोजन का विशेष जिक्र करना चाहता हूं, और वो है विवेक दीपनी, विवेक उत्कर्षनी प्रतियोगिता। बहुत कम लोगों को मालूम होगा आदि शंकराचार्य के संवाद की उस बातों का। हमारे देश में एक लंबा कालखंड ऐसा रहा है जब हमारी संस्कृति हमारी आध्यात्मिक परंपरा को कमजोर करने के भरचक प्रयास किए गए, उसे नष्ट करने के प्रयास हुए, बहुत प्रहार हुए, लेकिन हजारों वर्षों से चली आ रही हमारी विरासत को कोई खत्म नहीं कर सका। कहते हैं दिने इलाही का बेबाक बेड़ा, निशा जिसका अक्षय आलम में पहुंचा, न अमन में ठिठका न कुलजाम में जिसका, किए पासो पार सातों समंदर, वो डूबा दहाबे में गंगा के आकर। ये सामर्थ्य, लेकिन गुलामी के लंबे समय से मैं इतना प्रभाव जरूर हुआ कि हमारी आध्यात्मिक ज्ञान की परंपरा पुस्तकों को तक सीमित होती गई, कुछ पंडितों के पास सुरक्षित रह गई। स्वतंत्रता के बाद जिस तरह के प्रयास किए जाने चाहिए थे वो भी नहीं किए गए। ऐसे में जब आज का नौजवान मोबाइल फोन पर सब कुछ पढ़ रहा है तो फिर पुस्तकों में हमारा जो ज्ञान छिपा है उसके बारे में उसे कैसे पता चलेगा, हमारी इस महान विरासत को उसे कौन परिचित करवाएगा। और इसलिए स्कूली छात्रों को विवेक दीपनी कार्यक्रम माध्यम से भारतीय संस्कृति और मूल्यों के बारे में
बताना और उनमें प्रश्न उत्तर प्रतियोगिता कराना मैं समझता हूं स्वामी जी की एक बहुत बड़ी पहल है और भावी पीढ़ियों के लिए बहुत बड़ी सेवा का काम आपके माध्यम से हो रहा है। देश के भिन्न भिन्न इलाकों में रह रही आज की पीढ़ी एक दूसरे को जाने अपनी विरासत को पहचाने ये बहुत आवश्यक है। उसे एक दूसरे के रहन सहन खान पान एक दूसरे की भाषा बोली के महत्वपूर्ण शब्दों की जानकारी हो विविधता में एकमय एकता भारत की विशेषता एक कहने में बहुत अच्छा लगता है लेकिन कभी कभी हम सिंगापुर को जितना जानते हैं उतना कभी बंगाल को नहीं जानते हैं हम दुबई को जितना जानते हैं इतना शायद देहरादून को नहीं जानते हैं ये जो हम अपनों को ही भूलते रहते हैं और इसलिए हमारी ये कोशिश है सरदार पटेल जयंती से हमने इसके प्रारंभ किया पिछले वर्ष एक भारत श्रेष्ठ भारत का अभियान मैं भी चाहता हूं कि हमारे छात्रों के बीच ऐसी ही कंपटीशन हो क्विज कंपटीशन हो देश के अलग अलग भूभाग अलग अलग परंपराएं अलग अलग जीवन उसको हिंदुस्तान के हर कोने में लोगों को पता पता होना चाहिए भारतीय दर्शन में किसी भी व्यक्ति के लिए अंतिम लक्ष्य मोक्ष की प्राप्ति करना होता है वेदों और उपनिषद से निर्मित ये दर्शन व्यक्ति यानी इंडिविजुअल समष्टि यानी सोसाइटी सृष्टि यानी क्रिएशन या यूनिवर्स और परमेष्टि यानी ईश्वर को एक दूसरे से जुड़ा हुआ मानता है हम उसे टुकड़ों में नहीं देखते हैं एक अखंड रूप देखते हैं एकात्म रूप देखते हैं यही इसी दर्शन से इस धरती को जगत माता के तौर पर मान्यता देता है ये दर्शन कहता है कि पृथ्वी हर किसी की है पृथ्वी ये मां है और इसी दर्शन से निकला वसुधैव कुटुंबकम वही तो भावना उजागर करती है कि पूरा विश्व एक परिवार है ऐसे ही सौंदर्य लहरी का भी एक मंत्र है फलम अपि वांछा समाधिकम यानी धरती से हम जितना मांगते हैं जितनी हमारी इच्छा होती है वो हमें उससे भी ज्यादा देती है कितना बड़ा सत्य कितना साधारण शब्दों में प्रकृति से हम सभी को पर्याप्त पानी वायु नदी अन्न खनिज पेड़ पौधे सब कुछ पर्याप्त भंडार मिला हुआ है आवश्यकता है तो इस वरदान को सहज कर रखने की यही विचार हमारी परंपरा है हमारे यहां प्रकृति का दोहन नहीं बल्कि प्रकृति से मिलने वाले उत्पादों का संतुलित उपयोग करने पर बल दिया जाता है एक्सप्लॉइटेशन ऑफ नेचर ये हमारे यहां क्राइम माना गया है मिल्किंग ऑफ नेचर इतना ही मानव को अधिकार है ये हमारी परंपरा ने हमें सिखाया है और यही विचार हमेशा से हमारे शासन में प्रशासन में आपको नजर आता है भाइयों और बहनों भारत एक ऐसा देश है जो केवल अपने लिए नहीं बल्कि विश्व पर्यंत न्याय गरिमा अवसर और समृद्धि के लिए लगातार प्रयत्नशील रहा है आपको पता होगा कि भारत के ही प्रयास से पिछले साल इंटरनेशनल सोलर अलायंस का गठन किया गया है सौर ऊर्जा को
राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बढ़ावा देने के लिए सरकार लगातार कोशिश कर रही है। आज केंद्र की योजनाओं में भी आपको प्रकृति की रक्षा के इस भाव की झलक मिलेगी। सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, पानी से बिजली बनाने के क्षेत्र में जितना काम अभी हो रहा है उतना शायद पहले नहीं हुआ है। दुनिया के सबसे बड़ा रिन्यूएबल कैपेसिटी एक्सपांशन प्रोग्राम आज अगर किसी देश में चल रहा है तो वो देश सौंदर्य लहरी वालों का देश है। सरकार उस लक्ष्य की तरह काम कर रही है कि 2030 तक देश की 40% ऊर्जा की जरूरतों को उसकी पूर्ति नॉन फॉसिल फ्यूल बेस्ड रिन्यूएबल एनर्जी से ही प्राप्त हो। सरकार का लक्ष्य 2022 जब भारत स्वतंत्रता की 75वीं वर्षगांठ मना रहा होगा तब तक 175 गीगावाट, मैं मेगावाट नहीं कह रहा हूं, मेगावाट वो बीते हुए दिन की बात है, अब हिंदुस्तान गीगावाट पर सोचता है, गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी के उत्पादन का है। सरकार के प्रयासों का असर है कि पिछले 3 वर्षों में 22,000 मेगावाट से ज्यादा रिन्यूएबल एनर्जी की नई क्षमता को ग्रीड पावर से जोड़ा गया है, जबकि पिछली सरकार के आखिरी 3 वर्षों में सिर्फ 12,000 मेगावाट की रिन्यूएबल एनर्जी की नई क्षमता जोड़ी गई थी। इसी तरह पिछली सरकार ने अपना आखिरी के 3 सालों में रिन्यूएबल एनर्जी पर 4,000 करोड़ रुपए खर्च किए थे। हमने आने के बाद 3 साल के भीतर भीतर इस सेक्टर में करीब करीब 11,000 करोड़ रुपयों की से भी अधिक राशि हमने खर्च की है। वर्तमान समय में हमारा देश में करीब 300 गीगावाट बिजली उत्पादन की क्षमता है। इसमें कोयले से, पानी से, सौर और पवन ऊर्जा से सभी तरह की बिजली शामिल है। आपको जानकर के हैरानी होगी कि अगर देश में मौजूद संसाधनों का पूरा इस्तेमाल हो तो 750 गीगावाट बिजली सिर्फ सोलर पावर से बनाई जा सकती है, सूर्य ऊर्जा से बनाई जा सकती है। ये हमारे देश की क्षमता है और हमें इसका भरपूर इस्तेमाल करना चाहिए। सरकार की तरफ से इस दिशा में लगातार प्रयास किया जा रहा है। इसके लिए देश भर में सोलार पार्क लगाए जा रहे हैं। रूफटॉप सोलार प्रोग्राम को बढ़ावा देने के लिए बिल्डिंग बायलॉज में बदलाव किया गया है। सरकारी इमारतों की सोलार प्लांट के लिए कम ब्याज दरों पर कर्ज दिया जा रहा है। सोलर प्लांट को इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेटस दिया गया है और उन्हें लंबी अवधि का कर्ज भी दिया जा रहा है। और बेंगलुरु की धरती तो एक प्रकार के स्टार्टअप की धरती है। यहां के नौजवान इनोवेशन करते हैं, नई खोज करते हैं। मैं बेंगलुरु के स्टार्टअप की दुनिया से जुड़े नौजवानों का निमंत्रण देना चाहता हूं, आइए हम मिलकर के क्लीन कुकिंग का मूवमेंट चलाएं। गरीब के घर में भी सोलार एनर्जी के माध्यम से, सूर्य ऊर्जा के माध्यम से खाना पकाने के सस्ते से सस्ते चूल्हे हम कैसे बनाएं? पुराने जो सोलार कुकर थे वो आज के परिवारों को उतना समय नहीं है, वो तो वैसा ही चूल्हा चाहता है जैसे गैस का चूल्हा चलता है, और वह संभव है। बंगलुरु के नौजवान, स्टार्टअप की दुनिया के नौजवान, हिंदुस्तान एक बहुत बड़ा मार्केट है। जो भी इस क्षेत्र में आएगा क्लीन कुकिंग के लिए, गरीब माताओं के आशीर्वाद मिलेंगे। जंगल में रहने वाले लोगों को भी कभी जंगल काटना नहीं पड़ेगा, लकड़ी काटनी नहीं पड़ेगी, सोलार ऊर्जा से उसको घर का चूल्हा जलेगा और वो अपना खाना पका के बच्चों को कम समय में खाना दे सकेगा।
इनोवेशन हमें वो करने हैं जो देश की नई पीढ़ी को काम आए। जिस दिन देश के ज्यादातर संस्थान अपनी ऊर्जा जरूरतें खुद पूरी करने लगेंगे तो आप देखिएगा कि कैसे इसका असर समाज के हर स्तर पर पड़ने लगता है। साथियों, नई अप्रोच के साथ किस तरह पर्यावरण की रक्षा के साथ ही लोगों और देश के पैसे की भी बचत हो रही है, उसका उदाहरण मैं आपको देना चाहता हूं। भाइयों और बहनों, एलईडी का बल्ब जो पहले 350 रुपए से ज्यादा का होता था, वो अब उजाला स्कीम के तहत केवल 40-45 रुपयों में उपलब्ध है। अब तक देश में 27 करोड़ से ज्यादा एलईडी के बल्ब हमारी सरकार बनने के बाद बांटे जा चुके हैं। यहां कर्नाटक में भी करीब करीब 2.25 करोड़ एलईडी बल्ब वितरित किए गए हैं। अगर एक बल्ब की कीमत में औसतन 250 रुपये की भी कमी माने तो देश के मध्यम वर्ग को इससे लगभग 7,000 करोड़ रुपयों की बचत हुई है। इतना ही नहीं, ये बल्ब हर घर में बिजली बिल भी कम कर रहे हैं। जिसके भी घर में एलईडी बल्ब होगा उसका बिजली का बिल कम होना गारंटी है, और उसके कारण एलईडी बल्ब के उपयोग के कारण ऊर्जा की रिक्वायरमेंट कम हुई, बिल कम आया, और मध्यम वर्ग के परिवारों में सिर्फ एक साल में हिंदुस्तान के मध्यम वर्ग के परिवारों के जेब में एक साल में करीब 14,000 करोड़ रुपये से ज्यादा अनुमानित बचत हुई है। स्वाभाविक है कि एलईडी के ज्यादा इस्तेमाल से बिजली की खपत भी कम हुई है। बिजली में खपत कम होने का मतलब है कि इंस्टॉल कैपेसिटी में करीब करीब 7,000 मेगावाट कम की जरूरत होगी। 7,000 मेगावाट बिजली बचना, अगर 7,000 मेगावाट बिजली का प्लांट लगा लेते हैं तो कम से कम 35-40 हजार करोड़ रुपए की लागत लगती है। सिर्फ बिजली बचा करके हमने 35-40 हजार करोड़ रुपया देश का बचाया है। यानी सिर्फ अप्रोच बदलकर काम करने से, सिर्फ एक योजना के माध्यम से मध्यम वर्ग के परिवारों के जेब में जो पैसा बचा, वो बल्ब खरीदने में जो बचत हुई, वो बिजली में बचत हुई, वो करीब करीब 55-60 हजार करोड़ रुपया का इस देश को, इस देश के मध्यम वर्ग के परिवारों को लाभ हुआ है। सरकार की कोशिश की वजह से अब जहां जहां लोकल बॉडीज अपनी स्ट्रीट लाइटों को एलईडी बल्ब से बदल रही हैं, वहां पर भी उन्हें आर्थिक फायदा हो रहा है। मैंने मेरे यहां बनारस का, मैं एमपी हूं, मैंने बनारस में करवाया, करीब 15 करोड़ रुपया उनका बच रहा है जो और कामों में लग रहा है। और अनुमान है कि एक टायर टू सिटी में नगर निगम को औसत आना 10-15 करोड़ रुपयों की बचत इससे हो रही है। ये पैसे अब शहर के विकास में खर्च किए जा रहे हैं। सरकार की इन कोशिशों से भारत विदेश से पेट्रोल डीजल के आयात पर जितनी धनराशि करता है वो भी बचने की संभावना उसमें पड़ी हुई है। भाइयों और बहनों, भविष्य पेट्रोल और डीजल का नहीं है। एक ना एक दिन ये प्राकृतिक संपदा खत्म होने वाली है। भविष्य सौर ऊर्जा का है, पवन ऊर्जा का है, पन बिजली का है। हमारे देश में ये काम इसलिए भी आसानी से हो सकता है क्योंकि हम प्रकृति को सहज कर रखने वाले, प्रकृति की पूजा करने वाले लोग हैं। हमारे यहां पेड़ के लिए
अपनी जान तक देने की परंपरा रही है। टहनी तोड़ने से भी पहले प्रार्थना की जाती है। प्राणी वनस्पति के प्रति संवेदना हमें बचपन से सिखाई जाती है। हम रोज आरती के बाद के शांति मंत्र में वनस्पतयः शांति आपः शांति कहते हैं। लेकिन ये भी सत्य है कि समय के साथ इस परंपरा भी किसी न किसी खरोच से फंस चुकी है। आज संत समाज को इस और भी अपना प्रयास बढ़ाना होगा। जो हमारे ग्रंथों में है, हमारी परंपराओं का हिस्सा रहा है, उसे आचरण में लाने से ही क्लाइमेट चेंज की चुनौती को सामना किया जा सकता है। हमारा पूरा ऋग्वेद इसी को समर्पित है। भाइयों और बहनों, आपको मैं उज्ज्वला योजना का भी आज उदाहरण देना चाहता हूं। इस योजना के जरिए सरकार अब तक 3 करोड़ से ज्यादा गरीब महिलाओं को मुफ्त में गैस कनेक्शन दे चुकी है। जब इन महिलाओं के पास गैस कनेक्शन नहीं था तो वो लकड़ियों पर या फिर केरोसिन पर निर्भर थी। सरकार की योजना ने न सिर्फ उनकी जिंदगी आसान बनाई है बल्कि ये योजना पर्यावरण के लिए भी बहुत उपयोगी साबित हो रही है। हजारों साल का इतिहास समेटे हुए हमारे देश में समय के साथ परिवर्तन आते रहे हैं। व्यक्ति में परिवर्तन, समाज में परिवर्तन, लेकिन समय के साथ ही कई बार कुछ बुराइयां भी समाज में व्याप्त हो जाती है। यह हमारे समाज की विशेषता है कि जब भी ऐसी बुराइयां आई हैं तो उसको सुधारने के लिए वो काम समाज के बीच में से ही किसी ने शुरू किया है। हमारे हर संत महंत महापुरुष को याद कीजिए, उन्होंने हमारी समाज की बुराइयों के खिलाफ जीवन पर्यंत शिक्षित किया है। एक काल ऐसा भी आया जब इसका नेतृत्व केवल हमारे देश के साधु संत समाज के हाथ में था। ये भारतीय समाज की अद्भुत क्षमता है कि समय समय पर हमें आदि शंकराचार्य, महान संत बसवेश्वर जैसे देवतुल्य महापुरुष मिले जिन्होंने इन बुराइयों को पहचाना, उनसे मुक्ति का रास्ता दिखाया। आज समय की मांग है पूजा के देव के साथ ही राष्ट्र देवता की भी बात हो। पूजा में अपने इष्ट देव के साथ ही भारत माता की भी बात हो। अशिक्षा, अज्ञानता, कुपोषण, कालाधन, भ्रष्टाचार जैसी जिन बुराइयों ने भारत माता को जकड़ रखा है, उससे देश को मुक्त कराने के लिए संत और आध्यात्मिक समाज भी अपने प्रयास बढ़ाएं, देश को रास्ता दिखाएं। हम सभी की भागीदारी से ही, हम सभी के प्रयासों से ही न्यू इंडिया का निर्माण होगा। सबके साथ, सबके प्रयास से ही सबका विकास होगा। मैं एक बार फिर आप सभी को सौंदर्य लहरी के पठन के इस अद्भुत आयोजन और उसके 10 वर्ष पूरे होने पर, और ये 10 वर्ष एक अखंड साधना होती है, मैं आप सबको बहुत बहुत बधाई देता हूं। और उन सभी साधकों को जो आज यहां मौजूद होंगे, जो मौजूद नहीं होंगे, जिन्होंने 10 साल तक ये साधना की है, मैं उनके चरणों में वंदन करते हुए उस महान तपस्या के लिए उनका धन्यवाद करता हूं। श्री श्री शंकर भारती महास्वामी जी को नमन के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। मैं फिर से एक बार इस पवित्र अवसर पर, पवित्र माहौल में शंकराचार्य काल से चले आ रहे पवित्र मंत्र के गुंजन में शरीक होने का सौभाग्य मिला, मेरे लिए एक धन्य पल है। मैं जीवन में एक धन्यता के साथ आप सबके आशीर्वाद लेकर के मां भारती के लिए कुछ अच्छे काम करता रहूं, यही आपके आशीर्वाद बने रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।
Pujya Shagir has meant a great deal to all of us. Pradhan Mantrigalu ee samarambhakke bandu avaru Adi Shankaracharyar bagge yava maatugalannu helidru adu namagella manassige bahala muttide. Avaru maatinalli namage ondu vishaya tiliyodenu andre Pradhan Mantrigalu bari helodalla abhyasadallu Soundarya Lahariyinda ಮಾತಿನಲ್ಲೇ ಒಂದಷ್ಟು ಅದರ ಪದಗಳನ್ನು ಹೇಳಿದ್ರಿಂದ ಅವರು ಸಾಧನೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಸಾಬೀತು ಆಗಿದೆ. ಇಂಥ ಪವಿತ್ರವಾದ ಅವಸರದಲ್ಲಿ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಗಳು ಬಂದಿದ್ದು ನಮಗೆ ಸುಭಾಗ್ಯ. ಅದಕ್ಕೆ ಅವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು, ಧನ್ಯವಾದಗಳು, ನಮಸ್ಕಾರ. ಆತ್ಮೀಯ ವೀಕ್ಷಕರೇ, ಮಹಾಸಮರ್ಪಣಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಭಾಷಣವನ್ನು ಮಾಡಿದಂತಹ ದೇಶದ ಪ್ರಧಾನಿ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿಯವರು ಎಲ್ಲ ಸಭಿಕರಿಗೂ ಕೈ ಬೀಸುತ್ತಾ ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ವಂದನೆಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸಿ ಇದೀಗ ಸ್ವಾಮೀಜಿಯವರ ಜೊತೆ ಕೆಲವು ವಿಚಾರಗಳನ್ನು ಮಾತಾಡ್ತಾ ವೇದಿಕೆಯಿಂದ ನಿರ್ಗಮಿಸ್ತಾ ಇರೋ ದೃಶ್ಯವನ್ನು ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಇಲ್ಲಿವರೆಗೂ ವೇದಾಂತ ಭಾರತೀ ಸಂಸ್ಥೆ ಎಡತೊರೆ ಶ್ರೀ ಯೋಗಾನಂದೇಶ್ವರ ಸರಸ್ವತಿ ಮಠದ